पिठी उपर दी पट को बाड़े देवे ताहले नाकरू क्षीर बाहरी जीव थंडा छाड़ुना माने एलर्जी होची। छुआ को 10 मास बारंबार ज्वर होची 10 मासर छुआ को घरोई खाद्य दियंतु। पिलांक डाक्तर संकल्प टीवी माँ मानू सचेतन करने ये जो प्रयास एथिरे आपण माने आमको साहाय्य करुथुवारु बहुत धन्यवाद। आपण देखंतु सब्सक्राइब करंतु लाइक करंतु एवं आपणकर इच्छा अनुसार मतामत दियंतु बा प्रश्न पचारंतु। छुआ को 10 मास बारंबार ज्वर होचे 10 मास बारंबार ज्वर होचे अर्थ छुआर भल जत्न निया जाऊ नाही भल भाव खाऊ नाही तेणु रोग प्रतिरोधकारी शक्ति नाही तेणु खाद्य ठीक भाव में सुषम खाद्य दियंतु 10 मासर छुआ को घरोई खाद्य दियंतु बजार खाद्य दियंतु नहीं देखिए छुआर रोग प्रतिरोधकारी शक्ति बढ़िबो। 2 छुआर रोग प्रतिरोधकारी शक्ति नाही आपण टीका ठीक भाव में देइचंती कि नहीं 10 मास पर्यंत प्रथमे जानिचंती आपण बीसीजी और टीका 6 सप्ताह 10 सप्ताह 14 सप्ताह हला पोलियो डीपीटी टीका तापर 9 मास है मिलमिला टीका एतक जदि देइचंती आपण बढ़िया बाप माँ ठीक भाव में छुआर इम्यूनाइजेशन पे सचेतन किंतु आउ गोटे है छुआर इन्फेक्शन को एक्सपोजर जदि रोग प्रतिरोधकारी शक्ति नाही छुआर बारंबार ज्वर होउची तार अर्थ छुआ को बेसी आपण एक्सपोज करुचंती बाहर लोक केमिति ना आपण नेकी जाउछन हमर आगुरु कोन थिला छुतिकिया थिला छुतिकिया माने हला छुआ को कई छू नथिले कारण छुआ का देह रोग इम्यूनिटी नाही तेणु जेजेमा पार्टी करतला ए छुआ को छू ना बहु को छू ना कारण छुआर इन्फेक्शन हम तापर थिला हमर दृष्टि दृष्टि माने हला जदि गोटे गहली जगह को नेले मो मुहर जीवाणु बाहर आपण मुहर जीवाणु बाहर आपण सांग ठिया जीवाणु बाहर से जदि छुआ को बेसी लोक धरिले से जगार इन्फेक्शन हम तेणु गहली स्थान को नियंतु नहीं विशेष भाव में मंदिर बा पूजा मंडप बा मेला एगुड़िक नियंतु नहीं। तृतीय जिनस है जदि ऋतु उपयोगी पोशाक पिंधु नथिबे शीत दिन हो गलानी आपण जदि खरा दिनिया हाथ कटा ड्रेस हाथ कटा पैंट हाफ पैंट पिंधि बुलेबे ताले ठंडा निश्चय हम तेणु मन रखि थांतु ऋतु उपयोगी लुगा पिंधेबे। तापर है खाद्य खाद्य भल खाद्य देवे घरोई खाद्य देवे गरम खाद्य देवे बजार खाद्य देवे नहीं जंक फूड देवे नहीं तापर है बेसी लोक को धरवा को देवे नहीं आउ मुह को मुह लगे गेल करने को देवे नहीं आम लोक मैंने इरे खराब धोइला माने ओठ को ओठ नगे गेल कर दियन से इन्फेक्शन हुए आउ औषध देले भल हो नहीं माने ता माने आपण पुराना प्रेस्क्रिप्शन पढ़ा डाक्तर अर्थात अमुक प्रेस्क्रिप्शन ने अमुक डाक्तर अमुक जिनस लिखिदे मु ताको पुणी थर देवी बारंबार देई देई से औषध रोग माने रेजिस्टेंट हो जाइए तेणु औषध काम करूना तेणु मन रखंतु आपण डाक्तर नुहंती घर पाखर डाक्तर को जातु छुआ को देखांतु सी जो मात्रा रे जो डोज रे कहे आप से औषध जेतिक दिन कहे दिंतु किसी बापा माँ अच्छा 3 दिन देले छुआर इन्फेक्शन भल होगा बास ताकू बंद करदे सबू आर औषध तो कहीं दुकान को कहले फेरा कारण मोर आ औषध दरकार यही जो अभ्यासटी कौन कराए जे छुआ देह से औषध आ काम करिवो नहीं तेणु बारंबार थंडा सर्दी हम आपण कांदिवे औषध फेरई देले सीना पछुक कांदियापी आप बाट खोलीदे थंडा छाड़ुने माने एलर्जी होची 7 मास पर्यंत छुआ कौन खाए माँ क्षीर खाए माँ क्षीर खाऊँ जदि इन्फेक्शन केबे हवा कथा नुह तेणु थंडा कहीं होची ना आपण भावुं नाक सड़सड़ होची नाक सड़सड़ कहीं होची ना छुआ को खाइला बेले आप सठिक भाव में धरुना नदेला फल कौन होची छुआ पेटे पवन पशला फल कौन होची छुआटा ऊपर को उठुची उठिला क्षणी कौन होची नाकरे लगुची नाकरे लगला क्षणी पानी हो गड़ब ना धला धला हो क्षीर गड़ब ना छुआ को सब एलर्जी हम तेणु मन रखिथांतु प्रति थर खाइला परे छुआ को गोटे टाणुआ जिनस बा पटा उपरे पकईकि पेटिकी थापुड़ी दिंतु थापुड़ी देले पवन तक बाहरी जीव पवन बाहरी गला पर छुआ को बसई देवे
କୂଳରେ ବସି ଯେମିତି ଆଗରୁ ଜେଜେମା ମାନେ ଝୁଲରେ ହାତୀ ଝୁଲ କରୁଥିଲେ ସେମିତି କରିଦେବେ। କରିଦେଲେ କ'ଣ ହେବ ନା ପବନ ବାହାରିଯିବ। ତାପରେ ଛୁଆକୁ ଜଙ୍ଘ ଉପରେ ଶୁଆଇଦେବେ, ପିଠିରେ ବାଡ଼େଇ ଦେବେ, ମାନେ ପିଠି ଉପରେ ଦୁଇ ପଟକୁ ବାଡ଼େଇ ଦେବେ। ତାହେଲେ ନାକରୁ କ୍ଷୀର ବାହାରିଯିବ, ସେଟା ଚିପିକି ସଫା କରିଦେବେ। ତାହେଲେ ଛୁଆକୁ ଆଉ ଥଣ୍ଡା ସର୍ଦ୍ଦି ରହିବନି। ଔଷଧ ଦରକାର ନାହିଁ ଆଜ୍ଞା। ଜ୍ୱର ନାହିଁ ମାନେ ମନେ ରଖିଥାନ୍ତୁ ଆପଣଙ୍କ ଛୁଆକୁ ଇନଫେକ୍ସନ୍ ହେଇନାହିଁ। ଇନଫେକ୍ସନ୍ ହେବାକୁ କୁହାଯାଏ ଥଣ୍ଡା। ଥଣ୍ଡା ମାନେ ଆପଣ ନାକରୁ ପାଣି ଗଡ଼ିଲା ଥଣ୍ଡା ବୋଲି ଧରନ୍ତୁ ନାହିଁ। ଥଣ୍ଡା ମାନେ ଏଇଟା ଆପଣଙ୍କ ନ ବାଡ଼େଇକିରି କ୍ଷୀର ପଶିକି ହେଇପାରେ ଏବଂ ଲୋକ ଧରିକିରି, କିନ୍ତୁ ଲୋକ ଧରିକିରି ଇନଫେକ୍ସନ୍ ହେଲା ମାନେ ପ୍ରଥମ ଜିନିଷ ହେଲା ଜ୍ୱର। ଜ୍ୱର ହେଉଛି କି ନାହିଁ ଦେଖନ୍ତୁ। ଜ୍ୱର ଯଦି ନ ହେଉଛି ତାହେଲେ କିଛି ଇନଫେକ୍ସନ୍ ନାହିଁ, ଔଷଧ ଦେବା ଦରକାର ନାହିଁ। ଛୁଆକୁ ଠିକ୍ ଯତ୍ନ ନିଅନ୍ତୁ, ଛୁଆ ଭଲ ହେଇଯିବ।